ये है दोस्तों एक गोट फार्म। इधर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से सेटअप किया गया है और हर सेक्शन में अलग अलग बकरियों का रूम बनाए गए हैं। जैसे ब्याने वाली बकरियां अलग है, बच्चे अलग है, ब्रीडिंग वाले अलग है और ये खाने के लिए है, इनके ये खाने के लिए बनाया गया है और ये पानी पीने के लिए दिया गया है यहाँ पर एक। इसके अलावा ये जो दिया गया है ना, ये नहाने के लिए बनाया गया है बकरियों के। इसमें नहा सकती है। जैसे मान ली इसको भर देते हैं तो बकरियों को जो इसमें इधर से कुदा देता है तो वो अच्छे से साफ़ होकर उधर निकल जाती है। तो आप देखिए कितना बढ़िया गोट फार्म है। वीडियो को शेयर करिए, लाइक, फॉलो, कमेंट।